हेलो गाइस, ये हम लोग कुछ काट रहा है ये, और ये कुछ कुछ को हम लोग पोमेलो कहते हैं, जो अखोमिया में हम लोग लोबोब टेंगा बोलते हैं। डोंट जज माय हंसी। और ये बहुत स्ट्रगल करते हुए हमारी नथिंग, कुछ नहीं बोलेगा। पब्लिक में ये सब नहीं बोलना चाहिए, नज़र लग जाता है। मेरा भैया बेचारा फिर को हमको मेरा भैया के लिए चिंता नहीं, तो उसको अलग माइक मिलेगा कि नहीं। ये बहुत ही गंदा वाला स्ट्रगल करते हुए शर्मा रही है लड़की, शर्मा गई। तो यहाँ हम लोग क्या क्या कर सकते, ऐसे मिर्चा है 4:15। सॉरी गाइस, अभी इसको ऐसे निकालना पड़ता है। उसके बाद उसका सब ये निकाल के हो जाने के बाद में सब मिक्स करके बढ़िया से मिर्चा डालेगा, नमक डालेगा, और थोड़ा स्पाइसी होगा तो बढ़िया होगा ना गाइस। सिदोल तो नहीं है, वी डोंट हैव सिदोल, तो भैया तो सिदोल नहीं खाता है, उसको देने के लिए फिर सिदोल तो छोड़ो। वो नहीं है, वो सो रहे हैं। अच्छा करने मारो तुम लोग, वो लोग का एंटरटेन करो, थोड़ा कहानी सुनाओ। तो ये दिखाते दिखाते मुझे यहाँ पे नज़र आया कि मेरा फ़ोन टूट चुका है, और ये थोड़ा इंडिया मैप जैसे बन रहा है, और इसको दिखाते दिखाते मेरे नाखून में नज़र आता है, तो मुझे दिखाई देता है ये उंगली का नाखून टूट चुका है। ये लास्ट वीक को टूटा था, थोड़ा लंबा हुआ है। ये कल को टूटा है, पांचोंग जाने से पहले। हम सोच रहा था कि पांचोंग जाने से पहले इसको आधा टुकड़ा को बचा के रखेगा बोल के, लेकिन बात तो ऐसा हुआ है कि सहन नहीं कर पाए हैं हम, टूटा दिया तो ऐसे चल दिया। तो शायद कोई लोग सोचा भी होगा कि कोई लोग सोचा होगा कि हमें पता होगा। सो आपको दिखाते हैं, जब मिक्स कर रहा होगा तब में हम आपको ये फुल दिखाएगा, व्हाटएवर। तो आप मुझ पे ध्यान दीजिए, मेरी सुंदरता को निहारिए। कैसे लगी हूँ? तो मैं तेरा बात सुन के मुगला फेंक दिया। तो हम नहा धो के अभी फ्रेश होके बैठा हुआ है, और मेरा बहन थोड़ा सा गुस्सा में है क्योंकि हम फिल्टर पानी को सब ख़त्म कर दिया, और मैंने फ़िल्टर बिल्कुल भी नहीं किया। तो कपड़ा भी धोना है अभी। आई एम सो बिजी गाइस। तो पहले हमको ये टेंगा का नाम बोलने नहीं आता था, तो भैया हमको चिल्लाया। आई मीन हम जब हॉस्टल में था, हम इसका कहानी बताएगा आप लोगों को। पहले हमको इसको इंग्लिश में बोलने नहीं आता था ना, तो इंग्लिश में हम इसको तो हम लोग इसका नाम तो नहीं जानते, लेकिन लोबोब टेंगा बोल के सिर्फ बोलता था वो आसामीज लैंग्वेज में। तो हम लोग हॉस्टल में था, तो हम लोग को एक बार बहुत ख़राब से ये पोमेलो खाने मन था, तो हम लोग बोले लोबोब टेंगा ला दो बोल के भैया को कॉल किया था। फिर लोबोब टेंगा को इंग्लिश में क्या बोलता है पूछे, तो हम लोग का पास कोई आइडिया नहीं था क्या बोलता है ओके। तो हम लोग नहीं पता वाले इसको चिल्ला के गाली दिए, पोमेलो बोलता है, खाने तो जानता है लेकिन बोलने नहीं आता है। सो वी गॉट स्कॉल्ड। आफ्टर दैट मेरा दिमाग में ऐसे चिपक गया, इसका नाम ऐसे चिपक गया, लेकिन स्पेलिंग अभी तक नहीं आता हमको। सो अभी हम गूगल करेगा पोमेलो का, क्या पता हम क्विज कंपटीशन में कहीं भाग लेने से पोमेलो को स्पेलिंग पूछ देने से मैं क्या जवाब दूँगी। तो यही सब बातें करते करते हम खाएंगे पोमेलो, जिसका स्पेलिंग नहीं आता है। तो बोलो, अगर वो लोग जानते हैं तो बोलने दो कमेंट सेक्शन में। अगर आप लोग जानते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप लोग स्पेलिंग लिख दीजिए। तो मिलते हैं आफ्टर 5 मिनट। तो देखिए गाइस, अभी आधा हो चुका है और थोड़ा सा बाकी है मेरे मुंह से। तो अभी भी पानी आ रही है, अभी से ही पानी आ रहा है। सीधल होता तो और बढ़िया होता, बट वी कांट गो दुकान राइट नाउ ना। क्यों नहीं जा सकते, लेकिन बिकॉज वी डोंट हैव मनी एंड वी डोंट हैव एनर्जी टू। उधार नहीं देते हैं इसको। हम लोग उधार लेने से बहुत गंदा आदत लग जाएगा, दैट्स वाई हम लोग खुद को कंट्रोल करके रखा हुआ है। नहीं तो हम 30-40 का उधार लेते हैं। अभी भी लेने जा सकते हैं हम, लेकिन दुकान बंद है। तो
भगवान भी चाहता है हम उधर ज़्यादा मत लो बोल के, तो दुकान बार बार बंद कर दे रहा है। तो हम लोग और ये एक ठो बचा हुआ है, उसको हम लोग खाएगा कल। और ये सॉरी गाइस, कुछ कुछ दिखाई दे रहा है आपके उधर पहाड़ दिख रहा है। तो उसे ना नहीं खा रही है। बैड हैबिट्स, दिस बैड मैनर्स। चलो अभी देखो ना उधर, किधर? चेक करो और कौन सा अच्छा पार्ट है, कौन सा खराब है। ये अभी छील के पील करके हो चुका है, पील तो बोलेगा ना। तो अभी ये पील करके हो चुका है। अभी हम लोग इसको मिक्स करेगा टेस्टी से। आप लोग का भी मुंह में पानी आ सकता है, तो एक सेकेंड आपको दिखाती हूँ। तो हम लोग यहाँ में नमक डाला है, 2 चम्मच डालो। 2 चम्मच डालेगा। मजा कर रहा हूँ। फिर मिर्चा उधर में है, उसको भी थोड़ा पीसेगा। उसके बाद हम खाएंगे। तो रुकते रहिए एक बार। क्या बोलना चाहती हूँ मैं। तो वो रेडी कर रहा है, तो आपको दिखाती हूँ खाते समय में, ताकि आपका मुंह में पानी आ सके। तुमने दिखा रहा है कि हमने दिखाया। मिर्चा को कुछ इस प्रकार किलिंग करते हुए हम लोग इसका मर्डर कर रहा है। मर्डर करने के बाद से ये हमारे मुंह में, जो कि वी कैन कॉल अस एज मर्डर क्राइम। तो हम लोग इस प्रकार मिक्स कर रहे हैं। ये घिनने करने का है, क्योंकि ये हम लोग का ही पेट में जगह जितना भी मैला निकल रहा है। कुछ मैला नहीं है, हम धुला गए हाथ। तो कोई मैला सुला नहीं है। हम लोग अपना हाथ कैसे धुलाया पता है? हार्पिक से धुला के खा। जस्ट किडिंग गाइस, हम लोग अच्छा से धुलाए, खाना चाहिए। अच्छे से हाथ वाथ धुला के हम लोग मिक्स कर रहे हैं, जो कि और गंदा होने से भी आप लोगों को क्या फ़र्क पड़ता है? हम लोग की तो खाएगा ना। चलो खाते हैं गाइस। ये देखो द फाइनल लुक ऑफ दिस ठेंगा। हम लोग खाते हैं। जल्दी खाओ, खराब हो जाएगा। तो हम लोग च्युइंगम को पहले माना जाता है कि अगर आप उसको जल्दी नहीं खाने से खराब हो जाएगा। ये हाथ में धुला लेती हूँ पहले। तो हम लोग ऐसे ये भी वाइप नहीं मिलता है अगर हम लोग अकेला खा रहा है। इनको जल्दी खाना होता नहीं तो ये तीता हो जाता है। वेरी टेस्टी। खा के दिखाता हूँ। ये भी खाने से कम होता है। आपके मुंह में पानी आ रहा है? कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए। तो हम भी चाहते हैं कि हमारे वजह से कोई पानी अपना मुंह से नहीं, अगर पानी प्यास लग रहा है तो फिर पी सके ना आप। ज़्यादा लोभी नहीं कराएगा। पाप तो हम लोग को मिलेगा ना। हमें तो ज़्यादा पाप कमाना भी अच्छा नहीं होता है, नरक में भी जगह नहीं मिलेगा। तो यह मेरा बहन कॉल करते हुए और उसको दिखा देगा हम लोग का सीन। हेलो गाइस, बैटरी स्लो हैपनिंग। तो बाय गाइस।